साथियों नमस्कार, मैं जुगुल वर्मा और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल लाइफ चेंज विद जुगुल वर्मा। साथियों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो तुलसी का पौधा होता है उसके कितने ज़्यादा फ़ायदे हैं और तुलसी का पौधा हमारे जीवन के लिए एक वरदान से कम नहीं है। दोस्तों, तुलसी का जो पौधा है वो आजकल हर घर में आपको मिल जाएगा और किसी के पास अगर तुलसी का पौधा नहीं है तो वो किसी भी नर्सरी या किसी के घर से तुलसी के पौधे को लाकर अपने घर में गमले में लगा सकता है। दोस्तों, तुलसी एक वरदान है और ज़्यादातर हिंदू परिवारों में तुलसी की पूजा भी की जाती है और हर घर में तुलसी की पूजा होती है, क्योंकि पौराणिक के हिसाब से इसका भी बहुत महत्व है। और तुलसी का पौधा है जो आयुर्वेद के रूप में बहुत सी दवाइयाँ तुलसी के पौधे से बनती हैं, जिसका हमारे मानव जीवन में बहुत उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको बिल्कुल तुलसी के जितने भी फ़ायदे हैं सभी बताएंगे। तो दोस्तों, वीडियो में बने रहिए हमारे साथ और वीडियो को पूरा देखें। वीडियो को बिल्कुल स्किप ना करें, क्योंकि एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो बनने जा रहा है। और वीडियो शुरू करने से पहले सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि जो भी साथी हमारे इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं और हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे कि वनस्पतियों से रिलेटिव या कोई नई जानकारी से रिलेटिव जो भी वीडियो मैं बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें और शेयर भी करें। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट कर रहा हूं। दोस्तों, तुलसी का जो पौधा होता है इसका हमारे जीवन में बहुत ज़्यादा उपयोग किया जाता है। दोस्तों, तुलसी एक जानी मानी औषधि भी है, जिसका इस्तेमाल कई बीमारियों में किया जाता है। सर्दी खांसी से लेकर बड़ी से बड़ी भयंकर बीमारी में भी तुलसी एक कारगर औषधि है। दोस्तों, आयुर्वेद में तुलसी के पौधे के हर भाग को स्वास्थ्य के लिहाज से फायदेमंद बताया गया है। तुलसी की जड़, उसकी शाखाएं, पत्ती और बीज सभी का अपना अपना महत्व होता है। आप घरों में दो प्रकार की तुलसी को देखेंगे। दोस्तों, एक बिल्कुल हरे रंग के पत्तों की तुलसी होती है और एक तुलसी कुछ हल्की लाल रंग की भी पाई जाती है, गहरे रंग के पत्ते होते हैं, उसको श्यामा तुलसी भी बोलते हैं। दोनों तुलसियों का बहुत अधिक महत्व है। दोस्तों, तुलसी का उपयोग बहुत सी इम्पोर्टेंट दवाई बनाने में भी उपयोग किया जाता है। उसके बाद दोस्तों, तुलसी की पहचान करना बिल्कुल आसान होता है। तुलसी के पत्ते जो होते हैं दोस्तों बिल्कुल हरे होते हैं और इसमें इस टाइप की जो मंजरी आती है, जिसमें तुलसी के बीज लगते हैं और इन बीजों से भी बहुत सी आयुर्वेदिक दवाइयाँ बनती हैं। वैसे तो दोस्तों, तुलसी का जो पौधा होता है इसकी पहचान करना बहुत ही आसान है और सभी लोग इसको पहचानते हैं और ये हर घर में पाया जाता है। उसके बाद दोस्तों, तुलसी के जो बीज होते हैं इससे यौन रोगों का इलाज किया जाता है। दोस्तों, पुरुषों में शारीरिक कमजोरी होने पर तुलसी के बीज का इस्तेमाल काफ़ी फायदेमंद होता है। इसके अलावा तुलसी के जो बीज होते हैं, जो यौन दुर्बलता मतलब यौन समस्याओं से रिलेटिव अगर आपको कोई भी समस्या है तो तुलसी के बीजों का अगर सेवन किया जाए तो जितने भी प्रकार की यौन समस्याएं होती हैं उन सभी शारीरिक यौन समस्याओं को दूर किया जाता है। तो दोस्तों, तुलसी के बीज बहुत ही इम्पोर्टेंट, बहुत महत्वपूर्ण होते हैं और तुलसी की जो बीज होते हैं, जो आयुर्वेद की दुकानें होती हैं, पंसारी की दुकानें होती हैं, वहाँ पे आपको तुलसी के बीज मिल जाएंगे और उनका उपयोग करके आप अपने शरीर की जो भी यौन समस्याएं हैं, सेक्स संबंधी समस्याएं हैं, उन समस्याओं को तुलसी के बीज के सेवन से दूर कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों, महिलाओं में पीरियड की समस्याएं होती हैं। अक्सर महिलाओं की पीरियड्स में अनियमितता की शिकायत हो जाती है। ऐसे में तुलसी के बीज का इस्तेमाल करना बहुत फ़ायदेमंद होता है। मासिक चक्र की अनियमितता को दूर करने के लिए तुलसी के पत्तों का भी उपयोग किया जा सकता है। जैसे कि अगर महिलाओं में मासिक धर्म से रिलेटिव कोई भी अगर समस्या है तो तुलसी के पत्तों का सेवन करने से उनकी जो मासिक धर्म से रिलेटिव जो भी प्रॉब्लम होंगी वो ठीक हो जाएंगी। उसके बाद दोस्तों,
तुलसी के उपयोग सर्दी खांसी में भी किया जाता है। तुलसी के पत्तों को आप चाय में भी डालकर इस्तेमाल कर सकते हैं। तुलसी को पत्तों का काढ़ा बनाकर पी सकते हैं। किसी भी प्रकार की अगर आपको सर्दी है तो वो दूर हो जाएगी। उसके बाद तुलसी के पत्तों की आप गोलियां बनाकर भी इसका सेवन कर सकते हैं। उससे भी सर्दी खांसी में जो भी प्रॉब्लम होगी वो ठीक हो जाएगी। और किसी भी प्रकार की अगर खांसी है तो तुलसी का कुछ दिनों में उपयोग करने से ही कैसी भी खांसी हो, कैसी भी सर्दी हो, 100% ठीक हो जाती है। दोस्तों, दस्त होने पर भी तुलसी का उपयोग किया जाता है। अगर आप दस्त से परेशान हैं तो तुलसी के पत्तों का इलाज आपको फ़ायदा देगा। तुलसी को पत्तों के ज़रिए आप तुलसी को पत्तों को तोड़ लीजिए और उसके साथ कुछ जीरा, जो घर में यूज किया जाता है, जीरा सभी लोग जानते हैं जीरे का उपयोग। जीरा एक मसाला है, तो थोड़ा जीरा मिलाकर, थोड़े तुलसी के पत्ते मिलाकर 3-4 बार आप मिलाकर अगर उसको चाटते हैं, ऐसा करने से आपको जो दस्त से रिलेटिव प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी। मतलब तुलसी के पत्ते और थोड़ा जीरा मिलाकर आप पीस लेंगे। उसका जो चूरन बनेगा उसको आप दिन में 2-3 बार थोड़ा चाट सकते हैं। और इस प्रकार ये आपको दस्त से रिलेटिव जो भी समस्या होगी वो ठीक हो जाएगी। सांस की दुर्गंध दूर करने के लिए, दोस्तों, सांस की दुर्गंध को दूर करने के लिए भी तुलसी के पत्ते काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं और नेचुरल होने की वजह से इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। अगर आपके मुंह में बदबू आ रही है तो तुलसी के कुछ पत्तों को चबा लें। ऐसा करने से आपके मुंह के अंदर की जो भी बदबू होगी वो ठीक हो जाएगी। अगर मुंह के अंदर कोई भी बैक्टीरिया है तो वो भी नष्ट हो जाएंगे, क्योंकि तुलसी एक एंटीबैक्टीरियल का भी काम करती है और एंटीबैक्टीरियल भी होती है। दोस्तों, अगर आपको कहीं चोट लग गई है, अगर आपको कहीं पर भी चोट लग गई है तो तुलसी के पत्ते को फिटकरी के साथ मिलाकर, जैसे अगर आपको कहीं चोट लगी है, कोई छोटा सा घाव है, तो तुलसी के पत्तों को फिटकरी के साथ मिलाकर लगाने से घाव ठीक हो जाता है। क्योंकि तुलसी में एंटीबैक्टीरियल तत्व होते हैं जो घाव को पकड़ने नहीं देते हैं। इसके अलावा तुलसी के पत्ते को तेल में मिलाकर लगाने से भी जलन कम होती है। उसके बाद दोस्तों, त्वचा संबंधी रोगों में तुलसी का भी उपयोग किया जाता है। त्वचा संबंधी रोगों में तुलसी खासकर फ़ायदेमंद होती है। इसके इस्तेमाल से कील मुहासे खत्म हो जाते हैं और चेहरा साफ हो जाता है। दोस्तों, कई शोधों में तुलसी के बीज को कैंसर तक के इलाज में इस्तेमाल किया जाता है और ये कैंसर तक को ठीक करने का भी गुण इसमें पाया जाता है। हालांकि इसकी अभी तक पुष्टि नहीं हुई है, लेकिन तुलसी वास्तव में एक वरदान है। तुलसी के बहुत सारे फ़ायदे हैं और तुलसी इंसान के जीवन के लिए एक वरदान से कम नहीं है और एक बहुत बड़ी औषधि है और पौराणिक महत्व भी है। और हर घर में तुलसी की पूजा भी की जाती है। तो सभी लोग तुलसी का पौधा घर में ज़रूर लगाएं। अगर ना हो तो इसको नर्सरी से ला सकते हैं, और नहीं तो आस पड़ोस के किसी घर में भी हो वहाँ से लाकर आप अपने घर में लगा सकते हैं। क्योंकि तुलसी है और तुलसी का बहुत महत्व है इस मानव जीवन में। तो दोस्तों, वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो हमारे इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें और लाइक करें और कमेंट करें। और दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि हमारा मोटिवेशन बढ़ता रहे और लगातार मैं आप लोगों के लिए नए से नए वनस्पतियों से रिलेटिव, उनके फ़ायदों से रिलेटिव जानकारी के वीडियो आपके लिए बनाता रहूं। ठीक है दोस्तों, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्कार, जय हिंद।